चेक करें अब ये खुल किस तरह रहा है पराठा। मैं आपको पूरा दिखाता हूँ किस तरह से पराठा खुल रहा है ये आपका आम का। ये देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। फ़हीम फूड मैजिक की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपके रिस्क में, सेहत में, ज़िंदगी में ढेरों बरकत अता फरमाए। लें दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं एक बिल्कुल ही डिफरेंट और यूनिक रेसिपी, और मुझे पूरा यकीन है कि आपने पहले ये नहीं खाई होगी। जी जनाब, आज हम बनाने जा रहे हैं आम का पराठा, और यकीन करें इतना कोई लजीज और मज़ेदार तैयार होता है कि बड़े छोटे सब इसके दीवाने हैं। यकीन करें हम बनाते हैं तो फिर तो बच्चों का हाथ रुकता ही नहीं है और खाते चले जाते हैं। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मज़ेदार सा आम का पराठा बनाने के लिए मेरे पास है यहाँ पर सहारनी आम। आप सहारनी, लंगड़ा, दुशहरी, चौंसा और अनवरटोल ये सारे आम इस्तेमाल कर सकते हैं, चूँकि इनके फ्लेवर बहुत हाई होते हैं और बड़ा इंटेंस टेस्ट होता है। इनकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। मेरा मशवरा ये है कि आप सिंदड़ी आम और फजरी आम, ये दो आम होते तो बहुत बड़े बड़े हैं, लेकिन इनके अंदर जो है वो इतनी ज़्यादा खुशबू और इंटेंस फ्लेवर नहीं होता, तो ये अगर ना इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है। इनसे ज़्यादा अच्छा आपका पराठा तैयार होगा। इसका वज़न बताना दोस्तों इसलिए ज़रूरी नहीं है कि हमने इसमें से बेसिकली इन आमों में से गूदा निकालना है। चाहे तो आप इसको इस तरह से नरम करके गूदा निकाल लें, चाहे तो आप इसको छील के गूदा निकाल लें, लेकिन एक्चुअली हमें चाहिए इसका पल्प। ये देखें दोस्तों, आप इस तरह से नरम करके आमों के जो है वो आप पल्प निकाल लें। मैंने कुछ आमों के निकाले भी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैंने 4 से 5 आमों का जो है ना वो पल्प निकाल लिया है। अब मैं इसके अंदर शामिल करूंगा अपना आटा। आपने करना यह है कि आटा गूंदना है, इसमें कोई ख़ास बात नहीं है। बस पानी की जगह हमने इस्तेमाल करना है अपने आम के पल्प को, ठीक है, जिस तरह हम अपने रोटी पराठे के लिए आटा गूंदते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरी हौसला अफजाई हो और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी सी वीडियोस बना के लेके आता रहूं। और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरे नोटिफिकेशंस वीडियोस के आपको पहुंचते रहें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इससे दूसरों को भी शेयर कीजिएगा, ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। लें दोस्तों, आटा हमारा ऑलमोस्ट गूंद गया सारा, माशाल्लाह। नहीं दोस्तों, आटा हमारा गूंद के अभी हम इसको जस्ट 5-10 मिनट के लिए समो लेते हैं। अच्छा, अभी आपने ये नहीं समझना कि आटा हमारा गूंद गया और उसके बाद मैं फटाफट इसका पराठा बनाऊंगा और तैयार हो गया। ना ना ना, अभी आपने कहीं नहीं जाना, अभी तो असल काम पड़ा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आटे को रखे हुए हमें 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका एक अदद पेड़ा तैयार करते हैं, इसमें से जितना आप पराठा बनाना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लें दोस्तों, पेड़ा हमारा तैयार है। अब इसको हम करते हैं साइड पे। ये हमारा खुश्क है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपने प्रॉपर इसको एक दफ़ा इसकी रोटी बना लेनी है। लें दोस्तों, हमने इसको रोटी को बेल लिया अपनी। और अब दोस्तों, यहाँ पर है मेरे पास घी। हमने इसके अंदर घी लगाना है थोड़ा सा, ठीक है। ले जी, घी हमारा लग गया। अब इसमें जा रही है जी बच्चों की पसंदीदा चीज़। ये मेरे पास जो है पिसी हुई चीनी है। इसके अंदर ये मैं 2 इसके बड़े बड़े चम्मच जो है वो शामिल कर रहा हूँ। अब ये आपने अपनी मर्ज़ी से शामिल करनी है। अगर आप मीठा कम पसंद करते हैं तो आप बहुत कम डाल लें, अगर नहीं पसंद करते तो ना डाल लें। बग़ैर मीठे के भी बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर आ रहा होता है इस पराठे के अंदर। अब आपने चीनी को इस तरह से फैला लेना है। लें दोस्तों, जब एक दफ़ा आपकी चीनी लग जाए तो अब आपने करनी है पराठे की फोल्डिंग। आप इसको यहाँ तक इस तरह ले आएंगे एक दफ़ा। अब उसके बाद आप ये वाली साइड जो है वो इधर फोल्ड कर देंगे, ठीक है। अब आपने फिर से घी लेना है अपना, इसको आपने यहाँ अंदर अंदर लगा देना है, ठीक है। देखिए, मैंने यहाँ तक लगाया, चूँकि अब हम एक साइड इसकी फिर इधर से फोल्ड करने लगे। अब आपने इसकी इस साइड को भी यहाँ तक ऐसे फोल्ड कर देना है, ठीक है। ये अब उसके बाद ये आपने दूसरी साइड इसकी यहाँ से यहाँ फोल्ड कर देनी है पराठे की। ठीक हो गया। ले जी, एक दफ़ा फिर हम अपना खुश्का इस्तेमाल करेंगे। आपने इस तरह से इसको लगा के दोबारा से बेलना है। दोस्तों, ये बिल्कुल नॉर्मल वे है जिस तरह से हम घरों में पराठा बनाते हैं, ठीक है। लें दोस्तों, पराठा हमारा तैयार है। आपने शेप की कोई टेंशन नहीं लेनी है। इस तरह हल्का सा जो है स्क्वायर ही तैयार होता है, क्योंकि हमने इसकी फोल्डिंग इस तरह से की हुई है। लें दोस्तों, तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपना पराठा डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब एक दफ़ा इसको हम पलटते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपने भी इस साइड पे इसके घी नहीं लगाना, क्योंकि एक दफ़ा पलटेंगे तो घी लगाएंगे। वजह उसकी ये है कि आम के पल्प से हमने इसको बनाया हुआ है, तो फिर ये थोड़ा सा नरम हो जाता है, तो फिर मुश्किल होती है, टूट जाता है। अब हमने इसके ऊपर घी जो है वो ऐड करना है। इस वक्त जब हमने इसको चूल्हे पर रख दिया है ना, बहुत ज़बरदस्त आम की खुशबू आ रही है, बल्कि पूरे घर में फैल गई है। अब हम अपने आम के पराठे को एक दफ़ा फिर पलटते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इस साइड पे भी हम
घी जो है अपना अप्लाई कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ले दोस्तों, पराठा हमारा रेडी है। अब हम इसको उतार लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ले दोस्तों, हमारा आम का पराठा बनके तैयार है और साथ हमने रखे हैं इसके मैंगो के चंक्स। जिसको पसंद है साथ वो भी इसको एंजॉय कर सकता है। और आप ये देखें पराठे के, ये देखें इसकी परतें खुल रही हैं, ठीक है, जिस तरह से हमने इसको बनाया है। कोई ख़ास मेहनत भी नहीं है। और आप देखें इसकी परतें किस तरह से तहें इसकी खुल रही हैं, ये देखें। और बड़ा मज़ा आता है इसको खाने का। चेक करें आप, ये खुल किस तरह आ रहा है पराठा, मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। और जो इसका येलो कलर नज़र आ रहा है आपको, ये बहुत ज़बरदस्त लुक आई है इसकी आम की वजह से, ये देखें। ठीक है, आप इसको एंजॉय करें। बहुत जल्द अगली किसी रेसिपी में मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।